ठंडी के दिनों में गर्मा गर्म बेसन की राब एक परफेक्ट इम्यूनिटी बूस्टर है। ये बच्चों के कफ और कोल्ड में बहुत हेल्प करती है और टेस्ट भी लाजवाब है। सबसे पहले घी में बेसन को अच्छे से रोस्ट करेंगे जब तक गोल्डन ब्राउन कलर और एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। ऐड करेंगे जैगरी और मेल्ट होने तक मिक्स करेंगे। धीरे धीरे इसमें ऐड करेंगे थोड़ा पानी और कंटिन्यूअसली स्टिर करेंगे ताकि लम्प्स ना बने। ऐड करेंगे एक चुटकी हल्दी, काली मिर्च का पाउडर, इलायची और सिनेमन पाउडर और बस थोड़ी देर कुक करेंगे। ये थोड़ी थिक होती रहेगी तो अपनी डिजायर्ड कंसिस्टेंसी तक पकाइएगा। ठंडा होने के बाद ये और थिक हो जाती है। थोड़ी वार्म सर्व करें और इंजॉय करें।